मिल्र अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है आप सबका आई होप आप सब खुश होंगे और ठीक ठाक होंगे अल्लाह ताला आप सबकी सारी दुआएं कबूल करें वेलकम है शहज़ की दुनिया में आज हम जो डिश बनाने जा रहे हैं वो ईद के हिसाब से मैंने सेट की है और आप ज़रूर बनाइएगा ईद से पहले भी बना सकते हैं कोई ज़रूरी नहीं ईद पे ही बनानी है आज हम लैम में बिहारी कीमा बना रहे हैं और ये बीफ में भी बन सकता है तो आज की डिश का नाम है बिहारी कीमा और ये इसके लिए जो चीज़ें चाहिए वो मैंने ली हैं एक किलो मैंने कीमा लिया है लेकिन थोड़ा मोटे वाला ये लैम का कीमा है आप बीफ में भी बना सकते हैं तो ये आपकी मर्ज़ी पे डिपेंड करता है कि आपको किस में चाहिए एक किलो कीमा है जिसको मैंने मोटा मोटा थोड़ा बनवाया है बारीक बिल्कुल नहीं बनाया क्योंकि इसकी जो लुक आएगी वो मोटे के साथ ज़्यादा अच्छी आएगी अच्छा एक कप मैंने दही ली है ये मग है जो नॉर्मल साइज़ का मग होता है वो वाला लिया है तीन प्याज हैं मीडियम साइज़ के जो मैंने ब्राउन करके रखे हुए हैं दो टेबल स्पून चने का आटा है अच्छा अगर आपके पास आटा नहीं है तो आप बेसन जो है उसको रोस्ट करके ड्राई रोस्ट करके इसको यूज़ कर सकती हैं अच्छा ये पपाया है कच्चा पपीता जो होता है ये एक टेबल स्पून है ये ज़रूरी है इसमें डालना क्योंकि इससे एक तो पेस्ट इसका बनेगा दूसरा ये रेशे को सॉफ्ट कर देगा एक टेबल स्पून ग्रीन चिली है जो ग्राइंड की हुई है एक टेबल स्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट है और मसालों में इसमें मैंने वन एंड हाफ़ टेबल स्पून ज़ीरा है और वन एंड हाफ़ टेबल स्पून धनिया है साबुत इनको रोस्ट करके इनको मैंने थोड़ा दरदरा सा मोटा सा पीस लिया है अच्छा एक टी स्पून चिली फ्लेक्स हैं एक टी स्पून रेड चिली पाउडर है एक टी टेबल स्पून जो है वो देगी लाल मिर्च है हाफ़ टी स्पून हल्दी है एक टी स्पून भर के मिक्स स्पाइस जो होता है गरम मसाला वो है और वन एंड हाफ टी स्पून सॉल्ट है या हसबे जायका कह लें अच्छा इसमें सरसों का तेल जाएगा जब हम मैरिनेशन करेंगे लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो कोई मसला नहीं लेकिन अगर हो तो इससे और ज़्यादा अच्छा टेस्ट बनता है क्योंकि ये बिहारी कबाब या कीमा जो भी है उसकी जान है ये वाला जो सरसों का तेल है और ये रिफ़ाइंड ऑयल है और ये जो वो जो होता है आम घरों में वो वाला नहीं है ये कुकिंग के लिए जो यूज़ होता है वो वाला है तो चलें हम स्टार्ट करते हैं अपना मसाला जो है उसमें मिक्स करने के लिए सबसे पहले हम ड्राई जो मसाले हैं वो अंदर डालेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट ग्रीन चिली ग्रीन चिली मैंने थोड़ी सी मोटी रखी है इतनी ज़्यादा बारीक नहीं की, बेसन पपाया और ये प्याज सरसों का अच्छा ये नहीं है ये मैं सारा नहीं अभी डाल लूंगी अभी मैंने ये दो टेबल स्पून इसमें डाल लिए और इनको सबको मैं मिक्स कर लूंगी स्पाइस जो है वो आप बढ़ा घटा सकते हैं तो इसको हमने बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करना है और मैरिनेट करना है अगर आप दावत कर रहे हैं या वैसे घर में आपका प्रोग्राम बन गया है तो एक रात पहले भी आप इसको मिक्स करके तो फ्रिज में रख दें तो ये बहुत अच्छा मैरिनेट हो जाएगा तो अगर आप जल्दी जल्दी बनाना चाह रहे हैं तो वैसे तो दो से तीन घंटे इसको रखें लेकिन कम से कम इसको वन एंड हाफ आवर जो है ना वो बहुत ज़रूरी है रखना नहीं तो इसका टेस्ट नहीं बनेगा उतना अच्छा तो इसको अभी मैं मैरिनेट करूँगी करके तो इसको मैं रख दूँगी ओवर नाइट के लिए अच्छा हमने इसको मिक्स कर लिया है अब मैं इसको फ्रिज में रख दूँगी ओवर नाइट के लिए ताकि मैरिनेट हो जाए और इसको ऊपर से कवर करके रखना है नहीं तो आपका कीमा ड्राई हो जाएगा तो जब आप दूसरे दिन आपको चाहिए होगा निकाल के फ्रिज में से इसको पका लें तो अब हम कल को फिर इसको करेंगे अच्छा जी हमने मैरिनेट किया हुआ था अपना कीमा एक दिन पहले तो अब हम इसको पकाएंगे उसके लिए हमने दो प्याज छोटे साइज के ले के उनको चॉप कर लिए छोटा थोड़ा साइज में चॉप किया और ये हम ये हमने दही लिया आधा कप आधा कप से थोड़ा सा ज्यादा है तो अब हम स्टार्ट करते हैं और इस हमने ऑयल डाल लिया है कढ़ाई में और अब ये प्याज जो है वो डालेंगे और इसको हल्का सा हमने भूनना है इसको रेड नहीं करना अच्छा हमने एक कप जो है कुकिंग ऑयल ली है तो अभी ये प्याज को मैं थोड़ी देर भूनूंगी बहुत ज़्यादा नहीं इसको भूनना हमने प्याज को न रेड करना है प्याज को हमने थोड़ा सा भून लिया है बहुत ज़्यादा नहीं भूनना अब मैं इसमें कीमा डालूंगी कीमा हमने सारा डाल लिया तो अब इसको हम भूनेंगे बहुत अच्छे तरीके से ये हमारा कीमा जो है जल्दी ही गल जाएगा क्योंकि हमने इसके अंदर पपाया जो है ना वो डाला हुआ है अच्छा जी हमने कीमे को भून भून रहे हैं और जैसे जैसे हमारा कीमा भुज जाएगा ये ऑयल छोड़ना शुरू हो जाएगा तो अभी इसको और भून लूँगी तो क्योंकि ये लैम का कीमा है तो ये जल्दी गल भी जाएगा और हमने इसको पपाया भी लगाया उसकी वजह से भी जल्दी गल जल जाएगा तो अभी इसकी और बनाई करूंगी मैं कि मैंने ऑयल छोड़ना शुरू कर दिया हुआ है तो अब मैं इसमें ये जो दही रखा था वो डालूंगी हमने जब इसको मैरिनेट किया था तब भी दही डाला था लेकिन थोड़ा डाला था अब हम हमने आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा डाला है तो इसको भूनेंगे अभी और ताकि ये जो दही ये इसका पानी ड्राई हो जाए हमने कीमे को अच्छे तरीके से ड्राई कर लिया है जो दही डाला था उसके पानी को अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि वो कसर अगर रह गई है कीमे में तो वो डन हो जाए हमारा कीमा जो है ना सही तरीके से पक जाए तो इसको अब मैं स्लो फ्लेम बिल्कुल करके तो रख दूंगी कोई पंद्रह से बीस मिनट के लिए बिल्कुल स्लो फ्लेम कर दूंगी और फिर बाद में इसको देखते हैं पंद्रह बीस मिनट के बाद ये एक किस्म का दम पे रखा हुआ है मैंने ना हमने बिहारी कीमा जो अपना रेडी कर लिया है और इसके नीचे से फ्लेम बंद कर दी है तो ये फाइनल लुक है इसकी तो अब हम आपको इसको रेडी करके अच्छे तरीके से गार्निश करके दिखाते हैं आज हमने बिहारी कीमा बनाया है आप ज़रूर बनाइएगा ईद पे या ईद से पहले भी बना सकते हैं आपको पसंद आएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें मुझे अपनी ख़ास दुआओं में याद रखें अब मेरी तरफ़ से अल्लाह हाफिज़